पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है। पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है। पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है। साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए। सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी। जिसके कारण दिये के प्रकाश जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए। आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है। आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्ने लिया है। इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्या को पूरा कर देंगे। साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ। आज गुरु परब का पवित्र दीन है। अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए एक नई शुरुवात करते हैं। नए सिरे से आगे बढ़ते हैं। साथियों, आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है। जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए। देश की बदलती आवश्यक्ताओं को धान में रखकर, क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए। MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को धान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा। इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे, किसान होंगे, कृष्य वैज्यानिक होंगे, कृष्य अर्थसात्री होंगे, साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी। मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही शिवावर मोहे इहे सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर्द दिजिये कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा महनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत-बहुत